إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير محترم بزرگوں اور اسلامی بھائیوں خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ اسراء کی ابتدائی آیت کی تلاوت کی اس آیت کا تعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے ایک عظیم اور روشن باب سے ہے جس کا تعلق مسلمانوں کے عقیدے سے ہے یہ حقیقت میں نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے ان عظیم معجزات میں سے ایک معجزہ ہے جس پر ملت اسلامیہ کو فخر کرنا چاہیے اللہ رب العالمین نے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ معجزہ دے کر اپنے سب سے عظیم بندے اور رسول کی فضیلت اور اہمیت کو دنیا والوں کے سامنے ظاہر کیا ہے یوں تو اسراء اور معراج کا واقعہ ہم لوگ پڑھتے اور سنتے رہتے ہیں اور صحیح بات یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ اس کا تذکرہ صرف کسی ایک مناسبت پہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ سال کی مختلف مناسبتوں اور ایام پر ہونا چاہیے اور ہر مسلمان کے گھر میں نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ اس سلسلے میں جو کتابیں رکھی گئی ہیں ان کو پڑھنا پڑھانا بچوں کو سکھانا اور اس کے بعد عوام کے اندر اس کا اہتمام ہونا چاہیے کیونکہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام ہی کی وہ سیرت ہے جس کا ایک ایک پہلو ہم لوگوں کے لیے عبرت کا پیغام ہے ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے اور ہمارے
हमारी नजात के लिए नबी अकरम अलैहिस्सलाम का एक एक लम्हा, आपका एक एक फरमान, आपका एक एक अमल, आपकी एक एक हरकत नजात के लिए, हम सब के लिए रोशनी का मीनार है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को कुरान मजीद के अंदर बार बार बयान किया। जैसे बड़ी मशहूर और मारूफ आयत है, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, उसवतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़िक्रल्लाह कथीरा, कि यकीनन तुम लोगों के लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। खिताब तो कह दिया गया कि तुम लोगों के लिए, लेकिन बाद में बताया गया कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम की जिंदगी और इस उसवे मुबारका से कौन लोग हैं जो इस्तेफादा करेंगे। बताया लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिर, वो लोग जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान रखते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात का यकीन और उम्मीद रखते हैं, वल यौमल आखिर, और जिसे यौम आखिरत की फिक्र है। आयत का ये टुकड़ा बता रहा है कि यौम आखिरत में सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को नजात मिलेगी जिन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने लिए बेहतरीन नमूना उसवे मुबारका बना लिया होगा, जिन्होंने अपनी जिंदगियों को नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी के मुताबिक ढाल लिया होगा। और यहीं से डरावे का एक पैगाम है दुनिया वालों के लिए कि दुनिया वालों, अगर तुम मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा, आपकी पैरवी और कामिल इताअत नहीं करते तो तुम्हारी आखिरत खतरे में है। दुनिया के सारे बिदअतियों के लिए यह एक चैलेंज है और डरावे का पैगाम है। दोस्तों और भाइयों, यह सिर्फ एक तमहीद है जिससे मैं नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत के इस बाब में दाखिल होना चाहता हूं, और वो है नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी में इसरा और मेराज का मौजजा, और इस मौजजे के अंदर हम मुसलमानों के लिए दर्स और इबरत का कौन सा पैगाम है। इब्तिदान मैं इस मौजजे का मुख्तसर सा तज़किरा करके फिर उसमें इबरत की बातें बयान करने की कोशिश करता हूं। आप तमाम जानते हैं कि नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन मक्की जिंदगी में मक्का मुकर्रमा से मस्जिद अक्सा रातों रात ले गया, और उसके बाद मस्जिद अक्सा से नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आसमानों की सैर कराई, जन्नत और जहन्नम का दीदार कराया, और उसके बाद नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसी रात इस सफर से वापस भी आ गए। ये बिल्कुल मुख्तसर आपके सामने ये वाकया बार बार बयान किया जाता है और आपके जहन में रहता है, लेकिन हम इसकी जरा तफसील में आते हैं। सबसे पहले ये कि इसरा और मेराज का वाकया जो पेश आया वो सीरत के किस मरहले में पेश आया, कौन सा ऐसा मौका था जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने
मेराज के लिए मुंतखब फरमाया, क्योंकि मेराज की जो तारीख है बिल्कुल जब्त के साथ अहादीस या सीरत या तफासीर की किसी किताब में मरकूम नहीं है और न उसकी तारीख के जानने से कोई हमारी इबादत मुर्तबित है, इसीलिए सलफ ने उस तारीख को महफूज नहीं रखा। लिहाजा एक तारीख मुकर्रर करके मुसलमानों के दरमियान जो जश्न मनाने का एक रिवाज है वो एक गैर शरई रिवाज है। एक बात हमें यह पता चले कि न तारीख महफूज है, न दिन महफूज है उसका, न महीना और न साल, लेकिन सूरह इसरा को पढ़ने से और मेराज की अहादीस को बिलोमों मुताला करने से यह बात समझ में आती है कि मेराज का वाकया जो पेश आया ये मक्की जिंदगी के अवाखिर के सालों में पेश आया और बिल्कुल तकरीबी तौर पर, यानी अगर उसे करीब करके बताया जाए तो नबूवत के 10वें साल, इसे आप लोग याद रखिएगा, नबूवत के तकरीबन 10वें साल ये वाकया पेश आया जिसके तकरीबन 3 साल के बाद हिजरत का मौजजा हुआ। आपसे मैंने बताया नबूवत के 10वें साल, हिजरत के नहीं, इसे याद रखिएगा, आपसे फिर बता रहा हूं। हुआ ये कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन का पैगाम पहुंचाते रहे, दावत तबलीग का काम करते रहे और दावत तबलीग का जो फरीजा है ये इंतहाई तकलीफ देह और मशक्कतों से भरा हुआ एक अजीम काम है। तो जरूरत पड़ती है कि इन मशक्कतों और आजमाइशों में इंसान के साथ जाहिरी असबाब भी हो। यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताईद, अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर भरोसा और एतमाद, ये तो अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम का खासा है। लेकिन जाहिरी असबाब आप देखिए कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम अपने चचा अबू तालिब जो कि ईमान नहीं लाए उनकी पुश्त पनाही में उनके ताउन से किस तरीके से तौहीद का पैगाम मक्का में बुलंद करते रहे। लेकिन जब अबू तालिब का इंतकाल हो गया और ये वही साल है जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहीती अहलिया मुहतरमा उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी इंतकाल हो गया, तो नबी अकरम अलैहिस्सलाम पर गमों के पहाड़ टूट गए और कुफार दुश्मनान इस्लाम आप पर जरी हो गए। तो नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मक्का वाले तो दुश्मन बन ही गए हैं इस दावत के, चले मक्का से हम बाहर निकलते हैं। और आप निकल के ताइफ की तरफ गए, ताइफ में आपने अल्लाह के पैगाम को वहां के सरदारों तक पहुंचाया और ताइफ वालों ने जिस तरीके से नबी अकरम अलैहिस्सलाम के साथ बदसलूकी की और जो बुरा किरदार उन्होंने पेश किया कि तारीख में वो किरदार सबसे बुरे दिन के नाम से महफूज है। सही बुखारी की एक हदीस है कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम से हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, कि आपके ऊपर
यौम उहुद से ज्यादा भी कोई खतरनाक दिन गुजरा है मुसीबतों और आजमाइशों वाला? आपने कहा कि हां। कहा वो दिन जब मैंने अपने आप को इब्ने अब्द यालेल पर पेश किया, यानी ताइफ के सरदार के सामने अपनी दावत और पैगाम को मैंने पेश किया। उसके बाद आप सल्लम ने उस वाकये को खुलासा करके आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बयान किया कि उन्होंने मेरे साथ ये बदसलूकी की और सिर्फ मुझे बाहर नहीं निकाल दिया बल्कि मेरे पीछे ताइफ के अवबाशों को लगा दिया जो नबी अकरम अलैहिस्सलाम को पत्थरों से मार मार कर लहू लुहान करते रहे, यहां तक कि आप ताइफ से बाहर निकल के आए और एक वादी के दरमियान आप कहते हैं कि जब मैं करने सालिब की वादी में था कि वहां मैं इस मशक्कत और तकलीफ से निकल के कुछ देर आराम करने के लिए बैठा, तो आपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की और उसी में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और उन्होंने कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपका वो पैगाम जो आपने इन लोगों के सामने पेश किया रब ने उसे भी सुना और जो उन्होंने जवाब दिया रब ने उसे भी देखा और अल्लाह ताला ने आपके सामने पहाड़ों के इस फरिश्ते को भेज दिया है कि आप जिस बात का हुक्म देना चाहे दे और ये उसको नाफिज करें। उसके बाद फरिश्ते ने आपसे सलाम किया लेकिन नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को तबाह करने की तमन्ना नहीं की। देखिए नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया वो आज हम तमाम मुसलमानों के लिए इबरत का एक बहुत बड़ा पैगाम है। आपने कहा बल अर्जू अयुखरिज अल्लाहु मिन असलाबिहिम मन यअबुदुहु वला युशरिकु बिही शैआ, बल्कि मैं अल्लाह ताला से इस बात की तमन्ना और आरजू करता हूं कि अल्लाह ताला इन लोगों की सुल्म से, इनकी नस्लों से ऐसी औलाद को पैदा करे जो रब्बे करीम की इबादत करे और उसके साथ शिर्क ना करें। नबी अकरम अलैहिस्सलाम के सीने में जो कल्बे रहीम था, हमारी उम्मत के दुआत को उससे इबरत पकड़नी चाहिए और इसमें यह पैगाम है कि एक दाई को दुनिया वालों के लिए मोहब्बत का पैगाम और दर्द अपने दिल में रखना चाहिए, क्योंकि जब तक आप अपने दिल में सामने वाले की मोहब्बत का जज्बा न रखें आप उसे उसकी निजात का पैगाम नहीं सुना सकते। तो उससे हक़द, अदावत, कीना कपट और उससे नफरत ये हमारे दिल में नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप देखिए कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम जब ताइफ में आपने इन सब मुसीबतों का सामना किया तो आप वापस पलट के मक्का आए। जब मक्का पहुंचे तो मक्का पहुंचने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर किसी की पनाह लिए हुए, किसी के ताउन के बगैर दाखिल नहीं हो सकते थे। उस मौके पर आपने यह नहीं कहा कि मैं अल्लाह पर तवक्कुल करता हूं और मक्के में दाखिल हो जाऊंगा और जो होगा देखेंगे। जिस तरह आज इस उम्मत में बिदअतियों के टोले दुनिया में मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं कि आप क्या करें, जाहिरी असबाब को छोड़ दें और आप निकल जाएं अल्लाह के रास्ते में जो हकीकत में अल्लाह का रास्ता नहीं है। अल्लाह का रास्ता सिर्फ वो रास्ता होता है जो नबी अकरम अलैहिस्सलाम के तरीके के मुताबिक हो, वो अल्लाह का रास्ता है और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीके के मुताबिक ना वो शैतान का रास्ता है। तो बताया ये जाता है
कि जाहिरी असबाब को छोड़कर के इंसान निकल जाए और अल्लाह ताला सब कुछ कर देगा। शरीयत में ये बात कहीं नहीं बताई गई है। नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने मक्का में दाखिल होने से पहले मक्का के कई सरदारों की तरफ अपना पैगाम भेजा कि तुम मेरे साथ तआवुन करो, जो काफिर थे, और सब ने इनकार कर दिया। आखिर में आपने भेजा मुतइम बिन हदी के पास। मुतइम बिन हदी को आपने पैगाम दिया, उसने कहा कि हां आप मेरे जिवार में मक्के में यकीनन दाखिल हो, और वो अपने बच्चों को लेकर के आया और नबी अकरम अलैहिस्सलाम को अपने साथ लेकर मक्का में दाखिल हुआ। इससे क्या पता चला? इससे पता चला कि अल्लाह की दावत का ये पैगाम जो है, ये हम इंसानों में से कुर्बानी मांगता है, और यही आजमाइश है कि अल्लाह के दीन के साथ कौन लोग खड़े होते हैं, कौन कुर्बानी देता है। और यहां यह फख्र की बात नहीं है कि अल्लाह ताला ने दीन की खिदमत या दीन का कोई काम हमसे ले लिया, बल्कि शुक्र का मकाम यह है कि वो काम हमने नहीं किया है, कि हमारा अल्लाह पे कोई एहसान चल रहा है या दीन पर हमारा कोई एहसान चल रहा है। शुक्र का मकाम यह है कि रब्बे करीम ने मुझे एक मौका दिया और मुझसे यह खिदमत अल्लाह ने ले ली। इंसान को अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। एक पैगाम हमें यहां से यह मिलता है। उसके बाद अगर इंसान को जरूरत पड़ती है अल्लाह के दीन के लिए और दुनिया की किसी जरूरत के लिए, तो वो किसी गैर मुस्लिम से भी तआवुन और उसके जिवार मदद मुआवनत ले सकता है। इससे ये बात मालूम हुई। फिर आप देखें कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम मुतइम बिन अदी के जिवार में, उसकी पनाह में जब आप मक्के में दाखिल हुए, मुशरिकी ने मक्का की तरफ से आप पर शिद्दत के पहाड़ तोड़े जा रहे थे। उनकी तरफ से मजालिम और जातियों में कोई कमी नहीं आ रही थी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अकरम अलैहिस्सलाम को तसल्ली देने के लिए और बहुत बड़े बड़े मकासिद के लिए रातों रात जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को आपके पास भेजा, और आपको इस हालत में बेदार किया गया और आपको मेराज की भी बुलाया गया कि पहले से आपको कोई इत्तला नहीं दी गई कि आप उसकी तैयारी करें, सफर की तैयारी करनी है, और वो भी बड़े मुकद्दस और मुबारक सफर की जो आसमानों का सफर है। नहीं, नबी अकरम अलैहिस्सलाम अपनी चचाजाद बहन अली इब्ने अबी तालिब की बहन उम्मे हानी, उनके घर में आप सो रहे थे कि आप कहते हैं कि अचानक घर की छत फटी और देखा कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं और उन्होंने मुझे उठाया और वो लेकर के काबा के पास गए और हतीम में आपको लेटा दिया। अचानक इस तरीके से ऊपर से छत फट जाना और घर का न गिरना और कोई नुकसान न होना, इसमें हकीकत में यह पैगाम देना था नबी अकरम अलैहिस्सलाम को कि आपको बुलंदी की तरफ सफर कराया जाएगा और आपका मामला, आपका दीन, आपकी तालीम, आपकी दावत बुलंदी ही की तरफ जाने वाली है। आप बिल्कुल ना परेशान हो इन परेशानियों को देखकर। और ये तमाम दुआ आपके लिए पैगाम है, तमाम अहले इल्म के लिए और तमाम मुसलमानों के लिए बिलउम, और मुसलमानों में अहले हक, अहले तौहीद और अहले सुन्नत के लिए बिलखुसूस कि तुम लोग जिस हक के पैगाम पर हो, याद रखो कि अल्लाह की मदद, उसकी नुसरत, उसका गलबा और उसका वादा यकीनन तुम्हारे साथ है। लेकिन इस इजाफे के साथ
कि दावत अल्लाह का जो रास्ता है यह रास्ता फूलों से कोई भरी हुई सेज का रास्ता नहीं है, इसमें खारदार वादियां हैं, कांटे बिछे हुए हैं, मुसीबतें और आजमाइशें हैं, लेकिन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन अनजाने कार मुत्तकी लोगों के लिए ही है। यह पैगाम है, रास्ता यही है देखिए अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम का। लिहाजा जो लोग अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम की दावत का दम भरते हैं या अलमबरदार हैं या दावा करते हैं, उन्हें यह जानना चाहिए कि अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम के लिए जो मशक्कतें आजमाइश हैं और इब्तिलाआत का जो सिलसिला रहा है यह तुम लोगों के साथ लगा रहेगा, लेकिन हक और नुसरत गलबा अल्लाह की तरफ से ताईद ये तुम्हारे लिए है। आपको सही बुखारी की एक बड़ी मारूफ हदीस में याद दिलाता हूं कि खब्बाब बिन अरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, कहते हैं कि एक मरतबा हम लोग नबी अकरम अलैहिस्सलाम के पास आए और मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों को बहुत ज्यादा परेशान करना शुरू कर दिया था और हमने कहा अल्लाह के रसूल अला तदऊ लना अला तस्तनसिरु लना, आप अल्लाह ताला से हमारे लिए दुआ नहीं करेंगे, मदद नहीं मांगेंगे, रब से फरियाद ना करेंगे कि इन दुश्मनों को तबाह कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली दी और कहा लकद कान मन कान कबलकुम, तुमसे पहले ऐसे लोग गुजर चुके हैं जो तौहीद के रास्ते पे चलते थे और उन्हें लयुंशतु बिमुशाकिल हदीद, उन्हें लोहे की कंघियों से लेकर उनके जिस्म को कंघियां लोहे की और जिस्म के ऊपर से गोश्त और चमड़े को उतार दिया जाता था, मा बैना एवाम ही मिन लहमिन व असर, उसकी हड्डियों पर जितना गोश्त है आसाब है उन सब को उधेड़ कर नीचे उतार दिया जाता था। उसके बाद माया सिर्फ हुदाली का अंदी नहीं, लेकिन इसके बावजूद वो अपने दीन से वापस नहीं पलटता था। मुसलमानों जिस सच्चाई और अजीमत पे हम लोग हैं और बिलखसूस मुसलमानों के अंदर वो लोग जो अहले तौहीद हैं और सही दीन पर गामजन हैं, उनको अजीमत की राह कभी नहीं छोड़नी चाहिए, चाहे हमारे जिस्मों को वो किया जाए, हमें हमारे बदनों के साथ हमारे जिस्मों के साथ वो हाल किया जाए जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि उनके जिस्म की हड्डी और गोश और चमड़ों को अलग कर दिया जाता था लोहे की कैंचियों से लेकर के। उसके बाद नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वल्लाही लयुतिम्मन्नल्लाहु हादल अम्र, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं अल्लाह ताला इस मामले को इस दीन को गालिब करेगा, पूरा कर देगा, यहां तक कि हत्ता यसीर राकिब मिन हज़रमौत इला सनआ, कि एक सवार करने वाला एक मुसाफिर अपनी सवारी पे सफर करेगा, हज़रमौत से सनआ की तरफ जाएगा, ला यखाफु इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी का डर उसे नहीं होगा, वलाकिन्नकुम तस्तअजिलून, लेकिन तुम लोग जल्दबाजी कर रहे हो। इसमें क्या पैगाम है? इसमें पैगाम है कि मुसलमानों अगर तुम हक पर साबित कदम रहोगे तो आजमाइशें आएंगी, लेकिन रब्बुल आलमीन तुम्हें तुम्हारे दर्जात बुलंद करेगा, तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाएगा लेकिन वो तुम्हारे साथ होगा, उसकी मदद उसकी ताईद तुम्हारे साथ होगी। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की जिंदगी और वारिसीने अंबिया की जिंदगी आप पढ़ के देख लीजिए, कुरान मजीद ने किस तरीके से अस्हाबे अजीमत के अजाइम का तज़किरा बड़ी शान से जिक्र किया है। मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में देखिए कि जादूगरों का जो वाकया है कि किस तरह अल्लाह ने उनकी तारीफ की है कि ये लोग जब ईमान लाए फिरौन के मजालिम
उन लोगों को उनके ईमान से पीछे नहीं कर सके, वो ईमान के रास्ते से, अजीमत के रास्ते से, इस्तकामत के पैगाम से पस्ता नहीं हुए। तो हम लोग थोड़ी सी आजमाइश, आज ये परेशानी, कल ये मुसीबत, सब्र का दामन हाथ से चला जाता है। क्यों? हम ये कहते हैं कि हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को अपने लिए नमूना बनाते हैं। ये है नमूना? नहीं, नमूना यह है कि हम जिस बात का पैगाम रखते हैं अपने दिल में, अपने ईमान में, अपने दिमाग के अंदर, हमें अपनी अमली जिंदगी को उसके मुताबिक ढाल लेना चाहिए। तो नबी अकरम अलैहिस्सलाम को उसके बाद जब जिन हालात से आप यहां गुजर रहे थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको अपने दरबार में बुलाया, तो आपको हतीम लाया गया और हतीम में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना उसे शक किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करके बताया, फकद्दमा बैना हाज़िही इला हाज़िही, कहा आपने कि यहां से लेकर के यहां तक मेरे सीने को शक कर दिया। और आप देख रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे होश में हैं, अपनी आंखों से इस अजीम मंजर का दीदार कर रहे हैं। देखिए उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जमजम के पानी से आपके दिल को धो दिया। दिल इंसान का निकाला जा रहा है, सीना शक किया जा रहा है और वो देख भी रहा है और उसकी मौत भी नहीं हो रही है। ये क्या है? ये रब्बुल आलमीन की कुदरत और उसका मौजजा है। देखिए और ये किसके साथ पेश आ रहा है? अल्लाह के सबसे अजीम बंदे और महबूब के साथ पेश आ रहा है। उसके बाद की बात आप देखिए, उसमें कितनी इबरत की बात है। फिर कहते हैं फउतिया बितस्तिन मिन ज़हर, सोने का एक तश्त लाया गया, ममनूइन हिकमतन व ईमाना, कि उस तश्त में हिकमत और ईमान को पूरी तरीके से भर दिया गया। हिकमत की कोई भी बात, दानाई की कोई भी बात और ईमान का कोई भी जुज ऐसा नहीं है जो उस तश्त के अंदर ना रहा हो। उसे क्या किया गया? उसे लाया गया और नबी अकरम अलैहिस्सलाम के सीने में उसको डाल दिया गया। आपके दिल को हिकमत और ईमान से मामूर कर दिया गया। उसके बाद सीना आपका सिल दिया गया, आप बिल्कुल उस हालत पर हो गए जैसे आप पहली जिंदगी में थे। यहां से हमें दो बातें इबरत की मिलती हैं। एक तो ये कि दोस्तों और भाइयों, अजीमत और इस्तेकामत की कोई मिसाल हमें वजूद में देखनी है तो नबी अकरम अलैहिस्सलाम से ज्यादा नमूना और उसवा और मिसाल वजूद में नहीं है। कि दिल का ऑपरेशन किया जा रहा है, सीना शक किया जा रहा है और सीने में से दिल को बाहर निकाला जा रहा है, फिर दिल को भी शक किया जा रहा है और उसमें से खून निकाल के जमजम से धोया जा रहा है और उसको हिकमत और ईमान से भर दिया जा रहा है। और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी इस वाकये के फौरन बाद ही सफर के लिए तैयार है। आज लोगों का ऑपरेशन किया जाता है, छोटी सी बीमारी हो जाती है, थोड़ी सी तकलीफ हो जाती है, लोग कहते नहीं अभी तो बहुत, मुझे अभी आराम की जरूरत है, अब ये तो इस महीने तो सोच ही नहीं सकता कोई काम करने के लिए। यह हम इंसानों का हाल है। नबी अकरम अलैहिस्सलाम अजीमत का पहाड़ है दोस्तों भाइयों। नमूना अगर हमको बनाना है, किसी और को नहीं बनाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को और आपके उसमें को अपनी जिंदगी में हमें अपनाना है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में हिकमत और ईमान को भर के डाल दिया गया। दुनिया वालों के लिए यहां यह पैगाम है, तमाम दुनिया वालों के लिए अमूमन और खुसूसन उन लोगों के लिए जो नबी अकरम अलैहिस्सलाम का कलमा रातों दिन पढ़ते कि अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, गवाही तो दी कि मैं अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता हूं,
رسول کس کو مانتا ہے مسلمان؟ کہتا ہے محمد الرسول اللہ, لیکن اتباع کس کی کرنی ہے, طریقہ کس کا اپنانا ہے, نقش قدم پہ کس کے چلنا ہے, کس کی بات ماننی ہے؟ نہیں نہیں, وہ اس کے لیے دوسرے ہیرو موجود ہیں. توبہ توبہ, یہ ایمان ہے, یہ ایمان میں خلل ہے دوستو اور بھائیو, کیونکہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا اور یہ پیغام دنیا والوں کو دے دیا اور اللہ نے بتا دیا کہ اگر تمہیں حکمت اور ایمان چاہیے, اگر تمہیں نجات چاہیے, تو تم قلب محمد کی طرف پلٹو, اور قلب محمدی سے جو پیغام نکلتا ہے, جو باتیں, جو فرامین, جو حکمت کے موتی, جو جواہر پارے نکلتے ہیں, وہ تمہیں کہیں اور نہیں ملیں گے. ممتلئن حکمت و ایمانا, زمزم سے دھلا ہوا دل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, جس سے مبارک پانی وجود میں کوئی نہیں ہے, پوری دنیا اس سے سارا ہو رہی, دیکھیے پوری دنیا, لیکن رب نے ایسی برکت ڈالی ہے کہ آج تک نہ ختم ہوا نہ قیامت تک ختم ہوگا. تمام بیماریوں کا علاج کسی ایک دوا میں دنیا میں نہیں ہے. کوئی دنیا میں ایک دوا دے ڈاکٹر کہیں یہ ساری بیماریوں کا علاج, نہیں ہے. لیکن نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام فرمایا شفاء سقم وطعام وطعم, اور کہا وانها لمبارکہ, لوگوں یہ جو چشمہ ہے, یہ ماء زمزم, یہ ایک مبارک کنویں کا مبارک پانی ہے. وانها طعام وطعم وشفاء سقم, اور یہ بھوک کو مٹا دینے کے لیے غذا ہے, اور تمام بیماریوں کا یہ علاج ہے. تو اس مبارک پانی سے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے دل کو دھویا گیا. اس کے بعد اس میں سونے کے تشت ملایا گیا, سونے سے زیادہ وجود میں قیمتی کوئی برتن اور کوئی تشت نہیں ہو سکتا, اس لیے یہ اسی کو استعمال کیا گیا, اور حکمت و ایمان آپ کے دل میں بھر دیا گیا. لہذا آپ کی تعلیمات, آپ کے افعال, آپ کی احادیث مبارکہ, آپ کے اعمال, آپ کے فتاوے, آپ کی قربانیاں, آپ کی زندگی کا ایک ایک پہلو حکمت, دانائی, عقل اور ایمان سے بھرا ہوا ہے. لہذا مسلمان کو غیر نبی کے ہاں ایمان نہیں تلاش کرنا چاہیے, مسلمان کو غیر نبی کو اپنا امام, اسوا اور نجات دہندہ نہیں ماننا چاہیے, اور نہ کسی غیر نبی کے در پہ جانا چاہیے. یہ بات ہمیں پتہ چلی. اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ نبی اکرم علیہ السلام کو پھر مسجد اقصا لے جایا گیا. مسجد اقصا جب آپ کو لے جایا گیا, براق کی سواری لائی گئی, اس براق کی سواری پہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام جب بیٹھنے لگے, ترمذی کی روایت ہے, استصعب علیہ, کہ جب آپ اس پہ سوار ہونے لگے تو بیٹھنے میں آپ کو مشقت ہوئی. براق پر سواری میں اس نے مشقت کا اظہار کیا. اس کی توجیہ اہل علم نے بہت سی بیان کی ہے. ایک توجیہ تو یہ ہے کہ وہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے سوار ہونے پر فخر میں تھا, اسے فرحت ہوئی, خوشی ہوئی کہ اللہ کا سب سے محبوب بندہ آج مجھ میرے اوپر سوار ہے, اس وجہ سے. اور دوسری وجہ ذکر کی امام ابن حجر رحمہ اللہ وغیرہ نے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اسی سواری پہ سوار ہوتے تھے, اور انبیاء کرام کی سواری میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دن میں کافی فاصلہ ہو چکا تھا, تو وہ انبیاء کو سوار کرانے کی جو عادت تھی وہ اس کے یہاں رہنی گئی تھی. تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا, یہاں سے ہمارے لیے عبرت کا ایک پیغام ملتا ہے. انہوں نے کہا اتفعل هذا بمحمد, کہا کہ اے براق, کیا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کر رہے ہو کہ آسانی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سوار نہیں ہونے دے رہے ہو؟
فما ركبك احد اكرم على الله منه. कहा कि तुम्हारे ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां मोहम्मद से ज्यादा मुकर्रम और अफजल किसी ने सवारी कभी नहीं की. इसमें क्या पैगाम है? इसमें पैगाम यह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल, आपसे अकरम और आपसे महबूब और आपसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की नजर में चहीता वजूद में रब ने किसी को नहीं पैदा किया. तो आज हमारे बहुत से अहबाब जो इस तसव्वुर और इस गलतफहमी का शिकार हैं कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम सिर्फ सैयदुल बशर हैं, सिर्फ इंसानों के सरदार हैं, सिर्फ अंबिया के सरदार हैं और वो बाकी किसी से अफजल नहीं है, उनका ये सोचना, उनका ये अकीदा रखना एक गैर इस्लामी अकीदा है. ये बात आपको मैं इसलिए बता रहा हूं कि आज बहुत से लोग या सही ताबीर में बाज लोग जिन्होंने शरीयत को किताबो सुन्नत से पढ़कर और अहले इल्म के पास बैठकर नहीं सीखा, वो ये नए नए फतवे दे रहे हैं. बहुत से लोग ये समझते हैं कि कुरान की किताब खोली, अरबी सीख ली, कुछ ग्रामर की बातें जान ली और हम कुरान और हदीस को समझ जाएंगे और दुनिया में सबसे बड़े अल्लामा साहब बन जाएंगे. ये बात गलत है. ये नबी अकरम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना दीन सिखाने के लिए, अपनी तालीमात बताने के लिए जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को भेजा कि तुम जाओ और जाकर के उनको मेरा कलाम सिखाओ, मेरी शरीयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताओ. अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी शरीयत, पूरा कुरान बिना जिब्रील अलैहिस्सलाम के वास्ते क्यों उतर सकता था और आपके दिल में डाल सकता था? अल्लाह ने यह नहीं किया. हाँ, बहुत सी अहादीस कुदसिया हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में और आपके कल्ब अतहर में डाला और वही की, लेकिन पूरी शरीयत उस तरह नहीं उतारी है. इसके पीछे क्या पैगाम है? यही पैगाम है कि मुसलमानों अपनी शरीयत को, अपने ईमान को, अपने अकीदे को हर एक से तुम मत सीखो. उलमाए रब्बानीन के पास बैठो जो तुम्हें किताब सुन्नत की तालीम दें और जो अहले इल्म के नहज और तरीके पे चलने वाले हो उनके पास बैठ के तुम दीन सीखो. यह पैगाम मिलता है. तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने इस बात की गवाही दी कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम अल्लाह के यहां सबसे मुकर्रम, सबसे अफजल और सारी मखलूकात में खैरुल खल्क व अकरमुल खल्क अला रब्बिही हैं. तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल हैं, सबसे मुकर्रम हैं और सारी मखलूकात के इमाम और सरदार हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर किसी गैर नबी की इत्तेबा और पैरवी और उनके नाम पे तरीके, मसलक, जमात और फिरके बना लेना, ये कौन सा ईमान है? एक बात ये. दूसरी बात अब आइए देखिए कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम उसके बाद जब मेराज पे जाते, मस्जिद अक्सा पे जाने के बाद, बल्कि मस्जिद अक्सा पे पहुंचने के बाद आप देखिए कि वहां पहुंचे तो आपने बुराक की सवारी को एक खूंटे के साथ, एक हलके के साथ आपने बांध दिया. बुराक की सवारी जो रब के हुक्म पर आई हुई है और जिसपे अंबिया अलैहिस्सलाम सवारी फरमाते हैं उसे वहां छोड़ देते, बाहर खड़ा रहता, लेकिन बुराक को आपने छोड़ा नहीं. हुई ये क्या है? ये तवक्कुल है, ये असबाब को इख्तियार करना है और ये उन बिदाती लोगों पे तर्दीद है जो नबी अकरम अलैहिस्सलाम के बारे में और आपकी शरीयत के बारे में गलत बातें बयान करते हैं कि लोगों, मुसलमानों को कुछ नहीं करना चाहिए, अपनी दुकानें बंद कर दो, अपनी कंपनियां बंद कर दो, रोजी जो लिखी है वो आके रहेगी और रब जो चाहेगा वो दुनिया में हो जाएगा.
یہ مسلمانوں کا اعتقاد نہیں ہے, یہ بدعتیوں کا اعتقاد ہے, یہ قبروں کے پوچھنے والوں کا اعتقاد ہے. دوستو اور بھائیوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں عقیدہ بھی ملے گا, ایمان بھی ملے گا, دنیا اور آخرت میں نجات اور کامیابی کے تمام راستے ملیں گے. آپ کی زندگی حکمت, ایمان, دانائی کی باتوں سے بھری ہوئی اور بالکل معمور ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر لے جائے گئے, وہاں سے آپ کو معراج پر لے جایا گیا, اور معراج براق کو بتایا, مسجد اقصی میں آپ نے باندھ دیا تھا. براق سے آسمان پہ نہیں گئے تھے, بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں, لہذا وہ اب یہاں سے اپنی معلومات میں اس بات کی اصلاح کریں کہ براق کی سواری سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسجد اقصی تک گئے تھے, وہاں سے آسمان پر معراج کو لایا گیا. معراج یہ ایک ایسا آلہ ہے جو کمرے کی مانند ہے, جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, لم ار شیئن قط احسن منہ, میں نے اس سے زیادہ خوبصورت کسی اور چیز کو نہیں دیکھا گیا, کسی اور چیز کو میں نے نہیں دیکھا. اس پر آپ کو سوار کیا گیا, اور اس معراج پر سوار ہو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام آسمانوں کی طرف گئے. اور وہاں پر عبرت کی بات یہ ہے کہ جس جس آسمان پر آپ پہنچے وہاں پر اجازت لی گئی, پوچھا گیا کون ہے, کہا جبریل, کہا آپ کے ساتھ کون ہے, کہا محمد, کہا کیا ان کو بلایا گیا ہے, دعوت دی گئی ہے, کہا ہاں. اس کے بعد دروازہ کھولا گیا. یہ اس میں ادب سکھایا جا رہا ہے کہ کسی کے ہاں اگر مسلمان جاتا ہے تو وہ جائے تو نام بتائے, اور یوں ہی دروازہ نہ کھولے, اور یوں ہی کسی کے گھر میں آمد نہ فرمائے, بلکہ اسے اجازت دی جائے تو وہ اندر جائے. اور جب پوچھا جائے کون, تو لوگ کہتے ہیں میں ہوں, ہم ہیں بھائی, پہچانتے نہیں کیا؟ نہیں. کون ہے دروازے پہ؟ کہا جبریل. کیا جبریل کی آواز کو فرشتے نہیں پہچانتے ہیں؟ لیکن نہیں, عبرت اور درس اور لوگوں کی تربیت کرنی مقصود ہے. دوستو اور بھائیو, عبرت اور درس کے بہت پیغام ہیں, لیکن آپ کے جمعہ کا وقت ہی کافی نہیں ہے, اس کے لیے آپ کسی اور وقت پھر بیٹھیں. انشاءاللہ میں آپ کو تفصیل بتاؤں گا. صرف ایک تو بات بتا کہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ تمام آسمانوں کے سارے دروازوں پر اجازت لی گئی, اس کے بعد اجازت کے بعد داخل ہوئے, اور اس کے بعد مہمان جب آتا ہے, مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح, تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کر رہے ہیں, اہلن و مرحبا, خوش آمدید, یہ ہمارا نیک بھائی ہے, یہ نبی صالح ہے. مہمان آئے, اس کی آمد پہ استقبال, یہ شریعت ہے, یہ دین ہے. اور نبی صاحب فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ, جو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کی عزت افزائی کرے, یہ اس میں سے ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جتنا سوال اتنا جواب. کون ہے آپ کے ساتھ, کون ہے فلاں, کیوں, کس لیے, کب, کہاں, یہاں کون آیا تھا, ابھی آپ کیا کر رہے تھے, اور کیا تماشے. آج کے معاشرے میں آپ دیکھیے ہمارے دین نے کیا سکھایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی عظیم تعلیم ہے, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, انسان کے بہترین مسلمان ہونے کی پہچان اور علامت میں سے یہ ہے کہ جو چیز اس سے متعلق نہیں ہے اس کے چکروں میں نہ پڑے. ہاں آپ کیا, کون آتا ہے, آپ کا کس سے تعلق ہے, آپ موبائل میں چیک کر لیں کس کا نمبر ہے, کس کو بھی آپ نے فون کیا, یا اگر آپ بات کر رہے تھے کس سے بات کر رہے تھے. یہ ایک عام سی بات ہو گئی ہے, ہر جگہ ہماری بتا رہا ہوں آپ سے میں. یہ کیوں ہے؟ یہ معراج کے پیغام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہے کہ جتنا سوال اتنا جواب اور اتنی بات. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے بلندی میں بلایا. صحیح بخاری کی حدیث ہے, ثم عرج بی حتی ظہرت لمستوى اسمع فیہ صریف الاقلام, پھر مجھ کو رب اتنی بلندی پہ لے گیا کہ تقدیر کے فیصلے, رب العالمین کے فیصلے جو قلم لکھ رہے تھے میں نے ان کے لکھنے کی آواز کو سنا. اور پھر اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بلندی کہ کوئی طور تک گیا ہے, کوئی چرخ اولی تک,
मगर है वो कमली वाला जो हर आसमां से गुजरा, सातों आसमान से आप गुजरे, सिदरतुल मुंतहा पर ले जाया गया, उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब आपको ले जाया गया बुलंदी पर। लेकिन ये बात यहां पर याद रहनी चाहिए कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार अपने जिस्म की आंखों से कभी नहीं किया, न मेराज में न गैर मेराज में, ख्वाब में देखा है। और ख्वाब की हदीस तिर्मिजी की सही हदीस है, लेकिन अपने जिस्म की आंखों से या इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बकौल, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला के बकौल कि अपने सर की आंखों से रब का दीदार उन्होंने नहीं किया। और सच्ची बात और सही अकीदा यह है कि रब्बुल आलमीन का वजूद में किसी मखलूक ने अपने जिस्म की आंखों से कभी दीदार ना किया। सही मुस्लिम की हदीस आप याद रखें कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया वअलमु अन्नकुम लन तरौ रब्बकुम हत्ता तमूतू, और इस बात को तुम यकीन से जान लो कि तुम अपने रब को नहीं देख सकते मरने से पहले, यहां तक कि तुम मर जाओ, मरने के बाद ही रब को देखा जा सकता है। उसके बाद नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेराज से वापस आते हैं। वापसी में तीन पैगाम आपको दिए गए, और ये सही मुस्लिम में इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला ने किसी मजलिस से बताया कि ओतिया सलासन, आपको तीन बातें दी गई, वो तीन बातें हम इनको मजबूती से थाम लें। क्या कहा? ओतिया सलावातिल खम्स, पांच नमाजें आप पर फर्ज की गई, और तफसील आप जानते हैं कि कैसे रब ने 50 फर्ज की। फिर मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे, कहा क्या किया रब ने? कहा 50 नमाजें। कहा मैंने बहुत झेला बनी इसराइल को, आप जाइए अल्लाह से दरखास्त कीजिए कम करवाइए, ये उम्मत पढ़ के ना देगी, इससे कम हमने देखा अपने यहां। 50 से उसके बाद 10 की कम की, 5 कम की, करते करते 5 हो गई। उसके बाद रब्बुल आलमीन ने कहा हुन्न खम्सुन व हुन्न खम्सुन, ये 5 हैं लेकिन 50 हैं अजर व सवाब में। अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये नमाजें इतनी महबूब हैं, इतनी पसंदीदा हैं कि रब ने हम पर 50 फर्ज की थी, महबूब होने की वजह से, मशक्कत में डालने के लिए नहीं। लेकिन अब रब ने यह कर दिया और कहा कि पढ़ोगे 5 नेकियां तुम्हें 10 लिखी जाएंगी एक एक नमाज पर, यानी 5 का सवाब 50 दिया जाएगा, और जमात से आप 25 या 27 से उसे ऑब्जर्व दे देखिए कितनी नमाजें होती हैं। उसके बाद इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए कि रब का फजल कितना अजीम है। और फिर दूसरी बात जो आपको दी गई खवातीन सूरतुल बकरा, आमद रसूल की जो आयतें हैं वो मेराज में आपको दी गई हैं। और तीसरी बात जो आपको दी गई वह गुफिरा ले उम्मती ही अल्मुक्हिमात लिमन ला युश्रिकु बिल्लाही शैआ, और आपकी उम्मत में से वो लोग जो शिर्क नहीं करते किसी को भी रब की जात और उसकी खसूसियात में शरीक नहीं करते, रब ने उनके गुनाहों की मगफरत का ऐलान कर दिया है मेराज की रात। दोस्तों और भाइयों, तौहीद का पैगाम ये अमानत है हम लोगों के ऊपर, हम इसे पहुंचाएं, इसे फैलाएं और शिर्क से दुनिया वालों को डराएं, तंबीह करें, बचाएं और समझाएं और बताएं कि तौहीद परस्तों के गुनाहों की मगफरत रब्बुल आलमीन किस तरह करता है। उसके बाद एक बात आप ये देखिए कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम फिर मेराज से आए मस्जिद अक्सा, और तमाम के तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को वहां पहुंचा दिया गया। और सही मुस्लिम की रवायत है कि फहानत सलात फअमनतुहुम, नमाज का वक्त आ गया, करीब हो गया, तो मैंने इमामत की। और इमाम तबरी वगैरह ने रवायत किया, कहा फैजन नबीयून अजमाउन, तमाम के तमाम अंबिया को वहां जमा कर दिया गया था। और फिर अब्बास रिवायतों के अल्फाज में है कि वहां मैंने देखा कि वहां तो अंबिया किराम उलुल अज़्म बड़े बड़े पैगंबर हैं, मेरे वालिद मुकर्रम इब्राहिम खलील वहां पे हैं। उसके बाद इमामत के लिए आगे नहीं बढ़ रहे थे, आपने फरमाया फकद्दमनी जिब्रील, जिब्रील ने मुझको इमामत के लिए आगे बढ़ाया और मैंने इमामत की, और मेरी इक्तदा में तमाम के तमाम अंबिया और रसूलों ने नमाज अदा की। दोस्तों भाइयों, इतना अजीम रसूल जो खातमुल अंबिया वल मुरसलीन है,
سید الخلائق ہے. عرض محشر کو آپ یاد رکھیں, یوم قیامت کبریٰ کو یاد رکھیں, مقام محمود کی عظمت کو یاد رکھیں کہ کسی فرشتے, کسی جن, کسی ولی, کسی نبی, ابراہیم خلیل, آدم, نوح, موسیٰ, عیسیٰ, صلوات ربی و سلامہ علیہم, کسی کی جرت نہ ہوگی رب کے سامنے کلام کرنے کی اگر وہاں کوئی زبان کھولے گا. شفاعت کے لیے, لوگوں کا حساب لینے کے لیے اگر التجا کر سکے گا تو وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. لوگوں, اس مقام کو یاد رکھیں, ہم کس کے امتی ہیں؟ اتنے عظیم رسول کے, اور اس عظیم رسول کو چھوڑ کر کے ہم غیر رسول کی طرف جائیں, ہم دوسرے کی تقلید, اس کی پیروی, اس کی اتباع, اس کے پیچھے چلے, دوسروں کا پھنگا, نبی کی دعوت, نبی کا پیغام, نبی کی احادیث ان کو چھوڑے اور دوسروں کے لے کر کے اپنی گردنوں میں رسیاں ڈال لیں. ایک امتی کی, ایک امتی کا پیغام, امتی بہرحال امتی ہے, لیکن ہم لوگوں نے الحمدللہ جس عظیم رسول کو امامت کے لیے چنا ہے, یہ وہی رسول, یہ وہی امام ہے جسے تمام کے تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام نے معراج کی رات اپنا امام, اپنا مقتدا, اپنا پیشوا چن لیا اور اس کی امامت میں سب نے نماز ادا کی رب العالمین کی حکم سے, رب العالمین کے حکم اور فرمان سے اور جبریل امین کی تقدیم اور اشارے سے. دوستو اور بھائیو, اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم لوگوں کو اپنے پیارے حبیب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع اور سچا امتی بنائے اور ہمیں آپ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر